अस्सलाम वालेकुम। आज हम J3 Pro के फ़ीचर्स, डिज़ाइन वगैरह डिस्कस करने जा रहे हैं। तो ये हमारे सामने J3 Pro का बॉक्स है और इसको अब हम अनबॉक्स करेंगे। ये दो कलर में इस टाइम पाकिस्तान में अवेलेबल है, सिल्वर और गोल्ड में। इसकी प्राइस राउंड अबाउट 13 to 15 है, डिपेंड है आप किस सिटी में हैं। तो इस प्राइस के राउंड अबाउट ये मिल जाता है। ये देखिए इसकी स्क्रीन, और ये साइड पर इसका बटन है, और ये बैक पर सैमसंग की ब्रांडिंग, और ये साइड पर वॉल्यूम की। और अगर इसी को नीचे से देखें तो चार्जिंग जैक है और माइक्रोफोन होल है, और अपर साइड पे इसका हैंड फ्री होल है। और अब इसके बॉक्स के अंदर देखा जाए तो हेयर वी गो, यहाँ पर हमारे पास इसकी बुकलेट है, और ये IMI है, IMI स्टिकर्स, चार्जर है। और चार्जर को देखें तो ये 1 एम्पेयर का चार्जर है। ये देखिए 1 एम्पेयर का चार्जर है, मींस फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि 1 एम्पेयर चार्जर अक्सर 2 वाले फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करते हैं। सैमसंग का ओरिजिनल चार्जर। और डाटा केबल, ये देखिए डाटा केबल। और यहाँ पर आई इसकी बैटरी, राउंड अबाउट 2600 mAh। दूसरी साइड पर कीजिए, और ये देखिए 2600 mAh की इसकी बैटरी है, 2600 mAh। ये देखिए। अब हम चलते हैं फ़ोन को ऑन करने की तरफ। यहाँ पर गए, यहाँ पर बल्कि सिल्वर कलर भी हमारे पास अवेलेबल है। ये देखिए सिल्वर कलर, ये ज़्यादा शाइनी है, कॉपर सिल्वर कलर है, प्योर कॉपर सिल्वर कलर। और अब इसको हम ऑन करते हैं। हेयर वी गो। आपकी शक्ल, ये ऑलरेडी ऑन रखा हुआ है, दूसरी डिवाइस है। और यहाँ पर गए, इसमें सॉफ्टवेयर यूज़ हुआ है लॉलीपॉप 5.1। सेटिंग्स में जाते हैं, अबाउट फ़ोन्स, सॉफ्टवेयर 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 इन्फो। और ये देखिए 5.1 लॉलीपॉप यूज़ हुआ है। क्लिक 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 एंड यहाँ पर आ गया 5.1 लॉलीपॉप। इसमें और ड्यूल सिम ये सपोर्टेड है। माइक्रो SD कार्ड राउंड अबाउट 256 GB का सपोर्ट करता है। और कैमरे की तरफ जाएं तो कैमरा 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 बैक कैमरा इसका है 8 मेगापिक्सल, ऑटो फोकस सपोर्टेड है। अपर्चर साइज़ 2.2 है। ये चेक कीजिए, ऑटो फोकस, टच फोकस, HDR और वीडियो राउंड अबाउट 1080 की सपोर्ट करता है। अगर फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो 5 मेगापिक्सल फ्रंट है, और अपर्चर साइज सेम है। ये इसका वो है, स्पीकर उधर मुंह करके बोल रहा है। यार कुत्ती में मेरी इसने अभी चंड मारी है, जो इस टाइम हमें यहाँ सामने मोबाइल फ़ोन दिखा रहा है। और इसकी स्क्रीन साइज़ 5 इंच है, और इसका डिस्प्ले 5.0, 2 GB रैम, 16 GB रोम। सेटिंग्स में जाएँ, स्टोरेज में जाके आपको रैम और अभी आपको रोम दिखाता हूँ। सेटिंग्स, स्टोरेजेस एंड बैटरी एंड स्टोरेजेस है। बैटरी 2600 mAh, राउंड अबाउट 6 और तो इजीली ये गुजारेगा सेट। यहाँ पर इसकी ये 16 GB है, जिसमें से 3 GB 4 GB राउंड अबाउट इस सिस्टम ने ली हुई 11 GB आपको अवेलेबल है। और इसके साथ साथ आप इसमें SD कार्ड भी लगा